मेरा जो होम्योपैथी का सफ़र था उसमें सबसे ज़्यादा मुश्किल मुझे अपने मलेरिया से पेश आई थी मुझे मलेरिया बुखार हर साल में दो तीन दफ़ा ज़रूर हो जाता था और इतना सख्त होता था कि जिंदगी अजीरन हो जाती थी उल्टियाँ और बुखार की तेज़ी और रात को नींद की बजाय जैनी ख्याल और फिर बार बार आँख खुलना लगता था सारा अरसा इंसान सोया ही नहीं और फिर खाने पीने से नफरत बदन में उखताहट हर चीज से और वो फिर मैं एलोपैथिक जो दवा इस्तेमाल करता था तो उसमें एक दवा थी जो मुझे फायदा देती थी वो रेसोचीन थी और रेसोचीन की मुसीबत यह थी कि बुखार उतारती थी और फिर वही जल्द पर ऐसी सख्त एलर्जी करती थी कि लगता था कि चाकू से भी मैं काटूंगा तो खुजली दूर नहीं होगी हाथों पर खूबसा वरम सी होकर गहरी खुजली उसको नींद ही नहीं आती थी फिर रगड़ रगड़ के उसको कहता था किसी तरह अंदर पैगाम पहुंचे लेकिन अंदर पैगाम नहीं पहुंचता था वाकई दिल चाहता था कि इसको छुरी से आदमी काटे फिर वो बहुत उसकी तलाश की दवाओं की बड़ी मुश्किल से उसका कुछ हिस्सा काबू में आया लेकिन वो बात बनती ही नहीं थी मलेरिया ज़रूर होता था मैंने इब्तः में तीन चार साल इस तरह गुजारे कि मैंने कहा जब तक मैं होम्योपैथिक से हार ना जाऊं अपने मलेरिया का दूसरा इलाज नहीं कराना कुछ उसकी तकलीफ भी होती थी और बाज दफा ऐ लगता था कि मौत के मुंह पर पहुंच गया फिर मैं बहुत को पैगाम भेजा करता था कि आ जाए जो देना दे दें और इस सरसे में बढ़ता रहता था, था दवाएं मैं उस रेपी के जरिए इलाज का खायल नहीं हूं अक्सर होम्योपैथ रेपटी के जरिए इलाज करते हैं इलाज होते हैं आप खुद दवाओं के मिजाज में डूब कर उनको अपना दोस्त बना लें अपना साथी बना लें जैसे आप एक दूसरे के जो देर से इकट्ठे पलते हैं उनके मिजाज के वाकिफ़ हो जाते हैं इस तरह दवाओं के मिजाज का वाकिफ़ होना पड़ता है तो मैंने इब्तदाही में कभी कभी मैं फ़ायदा उठाता था हाइपरेपेटी से मगर इब्तः में यह फैसला किया था कि जब भी कोई मरीज आएगा मैं चाहे सारी रात जागना पड़े जो दिमाग में मेरे याद हैं कि ये ये दवाएं हो सकती हैं वो दवाएं ज़रूर पढूंगा और सुबह तक दवाएं पढ़ते पढ़ते फिर जो सबसे करीब आती थी वो मैं इस्तेमाल करता था और इतनी दफ़ा पढ़ना पड़ा कि सब दवाओं के मिजाज से आशनाई हो गई फिर ये अब ज़रूरत नहीं रही कि हर दवा की हर इनामत ढूंढी जाए एक और मुसीबत यह भी है जब तो आप ब्रैनिया में आएंगे, तो ब्रयानिया आपको कहेगी कि हरकत पर तकलीफ बढ़ती है आराम से आराम आता है प्यास बहुत ज़्यादा है और इस तरह की तफासिल लेकिन बीमारी बरायानिया की जहाँ ज़रूरत पेश आती है वहाँ लाजिम नहीं है कि ये सारी रामते हों ब्रिया का अपना एक मिजाज है उसको आप समझ जाएँ तो ब्रानिया बरायानिया का बहुत बेहतर इस्तेमाल कर सकते हैं तो वहाँ मुझे जो अपने मर्ज में मैंने दवाएं पढ़नी शुरू की तो दो दवाएं मुझे अच्छी लगें एक ब्रायोनिया और एक रस्टॉक्स रस्टॉक्स का जिल से भी ताल्लुक था और मुझे पता था कि मेरी दवा बीमारी दबती उस वक्त है जब जल्द फिर को असर दिखाती है और ब्रायोनिया और रस्टॉक्स का आपस का यह ताल्लुक है कि बज दफ़ा हरकत से भी तकलीफ होती है और लेट जाओ कुछ देर के बाद फिर तकलीफ बढ़ जाती है वो रस्टॉक्स है और हरकत वाला हिस्सा ब्रायोनिया है तो मैंने सोचा कि मैं इनको ऑल्टरनेट करूँ घंटे घंटे के बाद पहले बरानिया फिर रस्टॉक्स और रस्टॉक्स अगला जो मुझे हमला हुआ बुखार का वो पहले दिन ही खत्म हो गया और उसके बाद दो तीन साल तक करीब भी नहीं आया फिर जब बुखार शुरू हुआ फिर मैंने यही खाया फिर मैंने ही उसी तरह से दिखाया फिर कोई दस पंद्रह साल के बाद अब मुझे लंदन में वही मलेरिया मेरा ख्याल है जब मैं अफ्रीका से दौरे से वापस आया था या किसी जगह से या हिंदुस्तान से बात बात है हिंदुस्तान का असर हुआ होगा क्योंकि तो ये अभी हिंदुस्तान के दौरे की बात की बात है वो शुरू हुई फिर मैंने वही दवाई इस्तेमाल की उसी तरह काम किया टकसाली की तरह ठीक